अब सबसे बेस्ट पार्ट होने वाला है, हमने इतना जो टाइम स्पेंड किया हमारे शेड्यूल में से कि यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हुए हैं उनमें से कुछ अच्छे आइडियाज आए, विल टेक देम टू द मार्केट, ट्राई टू ग्रो एज मच एज पॉसिबल। तो तीन हमने आइडेंटिफाई किए हैं, बाकी लोगों के भी आइडियाज अच्छे थे। किसी को कोई भी सजेशन चाहिए रहेगा, कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारा आपको दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वी आर हैप्पी टू हेल्प यू एनी टाइम। संडे को भी कॉल कर सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, वील हेल्प यू आउट इन दैट। तो अब तीन आइडेंटिफाई किए हुए हैं। द फर्स्ट आई वुड लाइक टू इनवाइट सोहम टू प्रेजेंट हिज आइडिया। आई विल टेल यू कि कैसा इसमें है। यू हैव 5 मिनट्स, 2 से 3 मिनट में आपको जितना हो सके उतना डिटेल्स देना आपको आपके आइडिया के बारे में। देन वील डू द क्वेश्चन आंसर राउंड, जो पिछले 3 हफ्तों से आप लोग नहीं कर रहे हो, तो वो सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे पूछेंगे कि आपने क्या क्या सीखे, कैसे आप इसको इम्प्लीमेंट करोगे। ठीक है, सो सोहम, राउंड ऑफ अप्लॉज एंड वील इन्वाइट हिम। गुड इवनिंग एवरीवन, माय नेम इज सोहम, माय प्रोडक्ट्स नेम इज बैक स्लीप। नाउ बिफोर आई टेल यू मोर अबाउट माय प्रोडक्ट, आई वांट टू गिव यू अ सिनेरियो, एंड आफ्टर आई एक्सप्लेन यू द सिनेरियो आई विल ब्रिंग माय प्रोडक्ट इन। लेट्स इमेजिन दैट इट्स पोस्ट मिडनाइट एंड यू आर ट्रैवलिंग बाय योर कार, एंड ऑन द साइड ऑफ द रोड यू सी 10 rickshaws पार्क्ड, एंड यू वंडर दैट because rickshaws are not available, there are cabs that are available, there's an opportunity for taxis to earn money, whereas you know, if rickshaws were available, the customer would be able to reach home at a cheaper cost. There's another thought that comes to your mind, and that thought is that when you see the rickshaw driver taking rest in the rickshaw itself, because he stays probably far away from the place where he last dropped off a customer. Now, when you look at the rickshaw driver sleeping, the first thought that comes to your mind that is that next day he's going to have a back pain, because the way they sleep is on the narrow seat of the where the customer sits. That's the back seat of the rickshaw. They usually remove the mattress, they place it between the two backrests, that is the backrest of the driver and the backrest of the customer, and they are 10 feet in the air, and they are on a narrow mattress and they are sleeping. When you look at that scene, at least I got this thought that there has to be something that can solve this issue, because if you ever had a back spasm, you'll understand how painful that is. And imagine riding a rickshaw the entire day with that back pain, because you have a family to support. With that, I thought of back sleep. The product is very simple. With a push of a button or pull of a lever, the back seat of the rickshaw driver's seat, the backrest of the rickshaw driver's seat will go down join the space between the two seats, and it will make one seamless mattress on which the rickshaw driver can rest for the night after a long day. Now, there is one point, is that the rickshaw seats, the backrest of the rickshaw seats are very small, and to give them more comfort, back sleep will elongate the seat, elongate the backrest, so that it has a broader surface and the rickshaw driver has more space to sleep. Since this is a new product, no rickshaw manufacturer in the country is doing this currently. I just went back and I thought I'll just do some reading upon the rickshaw industry. The latest figure that I found on rickshaws in India was of 2015. In 2015, an estimate of 9.5 lakh rickshaws are running on the roads in India, and India is the largest auto rickshaw market in the world. If you think of similar markets, you can think of Bangladesh, you can think of Pakistan, you can think of Sri Lanka. Now, India is just one market, and it has the highest number of rickshaws. So, even if out of 9.5 lakh rickshaws, we can target say 20% of it initially, that is a big number to start with. 20% will convert into more numbers in the coming years, and once we have captured the Indian markets, we can think of moving the product to other markets in the world. So in a nutshell, this is my idea, and now I'm open to questions.
Soham, first of all, your idea is great. It's a good one. Now, in your business model, when we were going through, you mentioned about the threats. And to avoid the threat, you talked about patent, right? Did you do a patent search? So if you do a patent search, in 1982, this concept of folding a back using a lever, converting into a sleeping seat, is patented. I don't know the name of the person, but there is a patent already filed on it. Now, if you know this, that the patent is already filed, what would you do? So first is that patent will have a period for which the patent is valid. So I'm assuming that the patent is still valid. I'll first try to approach the person who has that patent, and I'll ask him if he has done a research and what did he find in that research because of which he did not bring the product to market. So if it is a problem that can be solved in today's time, say the market was not ready because people were not ready to spend more money on that one feature, and if it is possible now, then I can talk of negotiating on how can I use his patent and I'll give him a share of the money that I make. How much share would you offer to him? I'll first offer him a royalty. So it will either be 0.5% or 1%. And if he does not agree, I might go up to 2-2.5%. Achha, isme apne se bata na back pain ka problem hota hai, right? So ergonomically, इसके पर क्या थॉट डाला आपने जी है ना? So my initial thought was that currently they have to make do with the coir seats that the rickshaws have. So me being the first person in the market, I'll think of the simplest solution. So it can be a soft mattress that we use, and that can solve the problem. And as and when I look to expand, I can also think of improving the product. So initial thought will be that it will be a slim mattress which will not add that much to a cost of the chair. So that's a your technological part, right? I'm talking about ki jab hum baithte hain na, jo back pain ka issue hota hai ya sone pe jo hai na, theek hai, ki usko jo hai jab aap flat karoge, right, theek hai, to agar wo so raha hai, let's say pair ko फोल्ड करके या पैर को ये करके, ठीक है, तो कितना उसका स्ट्रेन जो है ना आपके बैक पे आता है जब आप खड़े होते हो, ठीक है, तो देयर इज अ सेंटर पॉइंट इन आवर बैक जो है ना, तो लोड जो है हमारा ना वो ग्रेविटी वहां पर लेती है, राइट, ठीक है, तो ये जो इर्गोनॉमिक कॉन्सेप्ट है, इवन जब आप एक मैट्रेस भी डिजाइन करते हैं ना, तो यू नीड टू हैव अ इर्गोनॉमिक एक्सपर्ट, राइट? तो हैव यू थॉट अबाउट इर्गोनॉमिक एक्सपर्ट को अपने साथ में एज अ को फाउंडर? Sure, sir. My main idea is that if my product is only as good as that he gets rest on his back and he's not able to stretch his legs, then that is no good. So my aim is that when he lays down on that mat, his legs should also be covered in the mattress. So in the designing of the product, I'll have to bring in someone who has the knowledge of how or what measurements will be required. So I'll have a proper person who knows how to make beds and who has the knowledge. So that person will be involved. What will be the engagement model with that person? So initially, since I don't know if the markets will accept it, I'll first bring him in as a designer or a consultant. And I'll give him a provision that if this gets accepted, he can come along as a partner. So let me just help me in understanding one thing, your market research that you have done. Okay. How many of these auto rickshaw drivers sleep in their autos during night? Have you done that research? No, I've not done that research, but in the many years that I've lived in the city, any stack of rickshaws that are parked on the road, say there are 15 rickshaws at a time, I see at least five people sleeping in one rickshaw each. So if I take that way, then it's 1/3 of the ratio. So the number is very less. That the target audience that you have is pretty less. Now comes the other part, the costing. What do you think your product will cost? And the affordability, because these rickshaw drivers has a very, they come into this low income group.
So will your product be adapted by these auto drivers? Have you differentiated the costing and the affordability for the drivers? So a normal auto rickshaw today costs anywhere between 1 lakh to 2 lakh 50,000. So adding this feature, if the cost goes up by 15,000 or 20,000, 20,000 is also, I think most rickshawalas, as they come from a low income group, they go for financing from banks. So I don't think a figure of 20,000 will be as much of a problem when they think of the revenues that they can make with a extended working hour. So if they have the option of, you know, sleeping comfortably in the rickshaw, if they have a long distance that they've covered, that can help them decide. So I don't think a cost of 15,000-20,000 will matter to them. I think that should matter. So you have to work out on the costing and this, because if they are spending 10,000, 15,000 rupees additional on this thing, so they'll definitely think about it. Okay. So tell me one thing. How would you market this thing? You would be tying up with the manufacturing companies, the auto rickshaw companies, or how you'll work out that? So since this is a product on which, as sir said, there is already a patent. So if I have an exclusive right to use that patent, then I'll first go to one auto company or and I'll try to bring them on board. If they are ready, then the biggest auto company I would say is Bajaj Auto. So in every new auto that they make, my product will be installed. At the same time, to convert those already on the roads, I'll have a model set up for changing their seats. Now every rickshaw would be having, you know, they'll have to get their CNG kits replaced or checked. There is a requirement by law. So whenever a rickshaw comes in, we can have a point there where we can try to convert them to these seats, because it is the point where every rickshawala will go. And we can also have a small outlet on CNG pumps where we can have one person talk about our product. Have you calculated how much time you would take to install the entire thing? So let's say if you have a kiosk or something like that where you are pitching to the auto drivers, how much time would you take? Have you calculated that? How much time to convert? To install, yeah, to convert that or to install that seat. So since there'll be some structural changes that will be needed in the rickshaw, because it is not necessary that the design is such that the existing structure is suitable for the change. If that is the design, then I think it won't take more than a day or two. And if it is a structure that is very seamless, we just need to remove the barriers that supports the backrest, then it will take half a day. So if we have a setup and the rickshawala is also ready, then we can get it done in a day. So if he gives the rickshaw in the morning, we can get it ready by evening. So why? Because these rickshaw drivers, they want to earn money on a daily basis. Every single day counts for them. So you have to think of some effective way wherein you could install or maybe put that seat in a very efficient manner in a quick, short period of time. So that is why I told you about the place where they go to replace the CNG kits. So that that by the time the CNG kit is being tested for its efficiency, and if there is an issue, the CNG kit has to be replaced. At the same time, a person can work in the workshop and change the seat. So it's not a question, it's a comment. Okay. So let's say if you do scale your business. Yeah. So one is auto rickshaw is one particular vertical. Yeah. You need to also think about, let's say in a lot of offices, now they are introducing a concept of पावर नैप, ठीक है, दोपहर के टाइम पे जो है ना 15 मिनट्स पावर नैप. ना उस टाइम पे अगर जो ऑफिस के जो चेयर्स होते हैं ना, राइट, इफ दैट सेम टेक्नोलॉजी कैन बी अडॉप्टेड एंड यू कैन मेक इट एज अ स्लीपिंग बेड, राइट, सो दैट विल बी अ गुड वैल्यू ऐड फॉर द बिजनेस. सर, आई डिड नॉट थिंक ऑफ द ऑफिस स्पेस, आई थॉट ऑफ अनदर कमर्शियल बिजनेस वेयर देर आर लॉन्ग ट्रक जर्नीज. So they have seats in the cabin itself, but there are people who are riding in the back because there are goods. So they have to stand on the boxes and stuff like that. So if in the top space, we can have a product where they can, you know, just pull down the bed and they can rest, then that will be great. So I'll just add on his comment. Now, what you are focusing more is on the low income group.
with this comes the other segment. So now your market becomes wider. You could have a premium model for all these offices or maybe airports or something like that, wherein you could give at a premium price and then you have something customized for the low income group. So you can think both the ways. Starting from offices and then going down to... You can do both simultaneously because the technology is same. What will stop you of targeting both the people? Thank you. Thank you. Okay, so let's move on. We have the next idea with us, which is a Bluetooth helmet, and I'd like to invite Saad for this. So round of applause for Saad. Hello everyone, my name is Saad Sheikh and my idea is about a Bluetooth helmet. So I had named it like a TechMet, T-E-K-M-E-T. So for the Bluetooth helmet is, we can connect the phone with the helmet, so we don't have to take a mobile out while riding the bike. So we can directly switch the button from the handle. We have a handle switch which will be connected with the Wi-Fi and the phone will be connected with the Bluetooth. So if the person is traveling and he wants to answer the phone, the button is there on the handle so he can quickly answer the phone. So he does not have the risk of taking his mobile out and keeping it in the helmet. And the other features are like he can also listen to music from in the helmet, and he also can hear the Google Maps directions from the helmet. अच्छा इसके ऊपर आपने आप ये प्रोडक्ट बनाएंगे? नहीं ठीक है, अभी खाली आइडिया सोचा था। जैसे आप बनाने के लिए गए, ठीक है, मार्केट में लॉन्च करना, आइडियाज को कमर्शियलाइज करना है ना, राइट? ठीक है, तो इन टर्म्स ऑफ द लीगल बाइक पे बात करना अलाउड है? नहीं, अलाउड नहीं सर, बट कैसा है इसमें इतना रिसेबल नहीं रहेगा कि आपको बाहर की साउंड आवाज सुनाई दे, और इसमें के हेलमेट पहले भी आ चुके सर, लेकिन उसमें प्रॉब्लम्स कैसे वो चल नहीं पाए। कौन से प्रॉब्लम? मतलब उसमें कैसा था कि उसमें बटन्स जो ना हेलमेट में थी, तो उसके अभी रेन के टाइम पे वो वाटर प्रूफ रहता है, बट कैसा रहता है उसमें कभी भी अपना माइल फंक्शन होता है, वो कभी भी इफेक्ट कर देता हेड पे, तो इसलिए वो चल ही नहीं सकते। ब्लूटूथ हेलमेट, और उसमें कैसा वो कॉस्टली ही बहुत था, वो 6000 के ऊपर कॉस्ट कर रहा है किसी, और उसको ट्रैफिक कमीशन से लीगली अलाउड था? वो पता नहीं सर, लेकिन वो सब करा लेंगे इंशाल्लाह। लीगली आप करा लेंगे। जुगाड़ जो है आप गवर्नमेंट के साथ में, लॉ के साथ में नहीं कर सकते जो है ना, राइट? अच्छा, इसकी मार्केट साइज आपने निकाली? मार्केट साइज ऐसा, मैं यूथ को ही टारगेट करूंगा, क्योंकि ज्यादातर करके यूथ में कैसा चलते टाइम ईयरफोन मतलब गाना सुनना होता है, और डायरेक्शंस भी चाहिए होता है, मतलब मैप पे, क्योंकि वो जो अडल्ट होते ज्यादा करके रुक के डायरेक्शंस पूछ लेते, लेकिन जो यूथ रहता है उन लोगों कैसा मैप, अभी मैप अवेलेबल है तो सारे लोग मैप पे देखते, तो कैसे मैप से चलते हैं, चलते हम लोग को रुक के आपस बार बार मैप देखना पड़ता है कहाँ जाना है कहाँ नहीं, तो उसमें कैसे डायरेक्शन से चलते रहेंगे, और कैसे फ़ोन की भी हो गया तो ज़्यादा करके यंगस्टर्स ही फ़ोन पे बात करना प्रीफर करते हैं, क्योंकि वो अगर कोई लॉन्ग जर्नी पे जा रहा है तो उसको बोर होता है, तो वो फ़ोन पे चालू रहता है अपने सर। तो आपको कॉन्फिडेंस ही कमर्शियली मतलब एक्सेप्ट हो जाएगा ये, अगर लीगली ये अलाउ कर दिए तो ये वायबल हो जाएगा मार्केट में? सर होप कर रहा हूँ सर। क्या इसकी प्राइसिंग क्या रखेंगे आप? सर प्राइसिंग कैसे, मतलब जैसे अभी जो बिक रहे हैं वो 6000 के ऊपर बिक रहे, तो मैं चाह रहा हूँ कि ये 3000 के बजट में हो जाए, क्योंकि नॉर्मली हेलमेट जो बिकते हैं वो अच्छे है, तो वो 2000 तक बिकते हैं, उसमें ज़्यादा कुछ टेक्नोलॉजी के जो चाहिए वो भी इतने कुछ है नहीं जो कॉस्टली पड़े, तो इसलिए मैं सोच रहा था कि 3000-4000 के बीच में इंशाल्लाह। आपको हार्डवेयर का कुछ नॉलेज है? मेरा भाई एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, मैं उससे बात किया था इसके बारे में, तो उसने बताया था कि इसमें कुछ इतना ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं है, मतलब इस सॉफ्टवेयर में कि ब्लूटूथ का है खाली, और खाली एक वाईफाई का, तो इसमें कुछ ज़्यादा वो नहीं है। देखो मैं ना IoT पे बहुत काम कर रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ये एक चीज़ को आप IoT के अंदर में ले सकते हो, ठीक है। मेरा एक और एक स्टार्टअप है जिसके अंदर दे वर मेकिंग, जो मैंने पता नहीं मैंने यहाँ पे उसका ये किया था कि नहीं, बट दे वर इनटू हेड्स अप डिस्प्ले, आई डोंट नो इफ आई हैव शेयर्ड दैट इन द कार। तो ये सेम थिंग आप बाइक वालों के लिए कर रहे हो, ठीक है, मुझे ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा, लेकिन जिस तरीके से आपने फीचर्स बताया ना, अगर एज अ कस्टमर मेरे पास अगर बाइक है, मैं खाली इतनी चीज़ के लिए आई विल डेफिनेटली नॉट बाय अ हेलमेट, दिस हेलमेट फॉर 3000-4000 रुपीज़ मैं इसको डेफिनेटली बाय नहीं करूंगा।
इसके अंदर आपको और एडिड फीचर्स डालने पड़ेंगे. जब आपने ये ब्लूटूथ हेलमेट बोला, द फर्स्ट थिंग विच केम इन माई माइंड इज वो आयरन मैन का हेलमेट. समझे, मैं आपको बता रहा हूँ, लिसन, मैं आपको सजेशन दे रहा है कैसा है इसको. आप और एक्स्ट्रा लेवल पे जाएंगे. सी, अगर आप सामने कस्टमर्स को अगर आप और प्रीमियम फीचर्स दे रहे हो ना, कॉस्ट इज नॉट, पेइंग द प्राइस इज नॉट एन इश्यू. अगर आप उसको अच्छे फीचर्स दे रहे हो, वो 5,000 भी आपको दे देगा, बट आपको उस लेवल का उस चीज को बनाना पड़ेगा. सो अगर आप खाली उसको बोल रहे हो मैं आपको मैप दिखाऊंगा, कॉल जाएंगे, मैसेज आएंगे, सो वो उसके लिए नहीं करेगा. बोले ठीक है, मैं थोड़ा 2 मिनट बाइक रुका था साइड में, देख लूंगा, क्यों 3,000 रुपया खर्चा करूं मैं. ठीक है, अगर आप उसके अंदर वॉइस रिकग्निशन का फीचर डालते हो कि ऑन योर वॉइस यू कैन सेंड एन SMS, या फिर जब आप बाइक चला रहे हो एक ऑटोमेटिक ऐसा कुछ फीचर हो जहाँ पे अगर आपको कॉल आ रहा है तो कॉल गेट्स डिसकनेक्टेड एंड देन ऑटोमेटिकली एन SMS इज सेंड टू द अदर डायलर के ही इज राइडिंग या जो भी है वो. ये सब चीजें आप डालते हो तो आप सेफ्टी को भी, जैसे कि लॉ की बात हो रही थी, तो आपको सेफ्टी को भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि चलो ठीक है, यू विल रेस्ट्रिक्ट के कॉल्स कैन नॉट बी टेकन. वॉइस रिकग्निशन से यू कैन से, जैसे कि वो HUD में वी हैव दैट फीचर, यू कैन से नेविगेट मी टू कार्टर रोड, तो आपको वो डायरेक्टली वॉइस रिकग्निशन से नेविगेट करता है. तो आप बाइक में फीचर डाल सकते हो, एक माइक डाल के आपके वो सामने स्क्रीन के ऊपर आपको मैप दिखा सकता है. So, उसमें वो था ही, बोलने भाई कैसे कैसा अपने जो जैसे गूगल का ओके गूगल पे मैं खाली अपन स्पीक कर दो तो होता है, तो उसमें भी कैसा माइक के बटन रहेगी तो माइक दबाए रखेंगे तो खाली इसमें वो स्पीक करना है कि नेविगेट में टू ईयर, तो उसमें डायरेक्ट लोकेशन चालू रहेगी अपने मोबाइल में और अपने वो खाली डायरेक्ट लोकेशन बताते रहेगी. बाद में बता रहे हो ना मेरे, नहीं वो पहले आपने बताया ही नहीं. अच्छा, ये जैसे आपने बताया ना बात करने का, जो फोन पे बाइक चलाते वक्त, ठीक है, जब हम नॉर्मल बाइकर्स को देखते हैं ना तो मोस्ट ऑफ द टाइम वो हेलमेट नहीं पहनते हैं, जब वो हवादार को देखते फिर हेलमेट पहनते हैं, राइट, ऐसा ऑब्जर्वेशन होता है ना मोस्ट ऑफ द टाइम. ठीक है, अब के टाइम पे सबसे लोग ज्यादा हेलमेट पहनते हैं क्योंकि अभी फाइन ₹500 हो गया, तो सब लोग ज्यादा प्रीफर हेलमेट ही करते सर. अब ये बताओ कि अगर जो लोग नहीं पहनते वो क्यों नहीं पहनते? उन लोग खाली अपने उन लोगों को अनकम्फर्टेबल फील होता है, और कैसे उन लोगों को एक वो रहता है कि मैं क्यों पहनूं ऐसा. तो लेकिन जैसे मान लो आप 40, अभी जैसे बाइक मार्केट जो है ना ह्यूज इन अफ्रीकन मार्केट, ठीक है, तो वहाँ पर बाइक टैक्सी भी चलती है, राइट, बाइक टैक्सी है ना. तो अब ये बताओ कि अगर मान लो हेलमेट नहीं पहनते हैं तो प्रॉब्लम, अगर 40 डिग्री सेंटीग्रेड में वो हेलमेट पहनना तो नोबडी वुड प्रिफर, राइट. उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, मतलब जी ना, जो थॉट प्रोसेस है कि विद इन अ हेलमेट कैन यू बेसिकली मेक अ हेलमेट कि उसमें जैसे एयर कंडीशन हेलमेट ऐसा कुछ जो है ना. सो आगे गए तो उतना देखो, ये सारे कंपोनेंट्स जो है ना, यू जस्ट नीड अ हार्डवेयर एंड IoT गाय फॉर दिस. जो भी कंपोनेंट्स है आप कहीं से भी, कोई भी एशियन चाइनीज मार्केट से कहीं से भी आप लाके ला सकते हो. यू जस्ट नीड अ स्पेशलाइज्ड IoT एंड अ हार्डवेयर गाय जो उसको पूरा असेंबल करे, प्रोग्रामिंग करे, एंड इट जो भी चीज़ें हैं वो सब आप इसमें कर सकते हो. यू कैन ऐड म्यूजिक ऑल्सो के, चलो ठीक है, छोटा सा कुछ स्पीकर डाल दिया तो हेलमेट के अंदर म्यूजिक चल रहा है, वॉइस रिकग्निशन सावन ऐप से आपको ये करके आप डायरेक्टली कर सकते हो कि ठीक है चलो म्यूजिक प्ले करो, वीडियो नहीं कर सकते बिकॉज उसको डिस्ट्रैक्ट पूरा हो जाएगा, एटलीस्ट म्यूजिक हो सकता है. सो ये एक प्रोडक्ट, एज अ प्रोडक्ट आप देखा जाए ना इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो. हार्डवेयर का खाली एक ही डिसएडवांटेज है जो हम लोग फेस कर रहे हैं, दैट इट चेंजेस एवरी डे, कुछ ना कुछ नया आ जाता है. सो यू हैव टू, ज़्यादा भी आप बना के नहीं रख सकते हो क्योंकि अगर कुछ नया टेक्नोलॉजी आ गया वो बिका नहीं तो वो तो पूरा वेस्ट हो जाएगा. खाली हार्डवेयर का यही एक प्रॉब्लम होता है, बट देन एज अ प्रोडक्ट बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, इसको कर सकते हैं, बट ठीक है यार, इट्स अप टू यू, जो देखो जुगाड़ कैसे कर सकते हो. अच्छा, आपने मान लो फेसबुक पे मार्केटिंग की, ठीक है, अब लेट्स से कस्टमर आ रहे हैं, तो आज जब SEO मार्केटिंग करते हैं, अब उसको ट्रैक कैसा करोगे कि ये फेसबुक से आए हैं या लिंक्डइन से आए हैं? ये सवाल आपको पूछना चाहिए था ना इनसे आज के सेशन में. उसमें ट्रैक करने के लिए सर अभी कुछ सोचा नहीं था सर. सबके लिए एक सजेशन है, आप लोग कभी भी किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर कोई भी ईमेल के थ्रू अगर कुछ भी अगर ऐड रन करते हो ना, गेट एन एनालिटिक्स टूल, ये आपको फ्रीली अवेलेबल है, गूगल पर सर्च करोगे तो गेट एन एनालिटिक्स टूल. उससे क्या होगा, यू विल कीप अ ट्रैक. मैं जितने एवरी डे वी सेंड अराउंड थाउजेंड्स ऑफ न्यूज लेटर्स, वी कीप अ ट्रैक है किसने ओपन किया. कोई हमारे वेबसाइट पर भी आता है तो वी नो के यार ये इस पेज पर इतना टाइम था, वो उस पेज के ऊपर इतना टाइम था. ये एनालिटिक्स अपने पास होना बहुत जरूरी है बिकॉज इट विल हेल्प अस इन द लॉन्ग रन टू मेजर आर वेबसाइट के यार ये इस पेज पे क्यों नहीं आया, इस पेज पे ज्यादा इन्फॉर्मेशन है, कुछ ना कुछ कमी होगी इस पेज में, सो वी कैन रीडिजाइन दैट पेज. ऑन द अदर हैंड कभी कभी ऐसा होता है कि लेट्स से इफ आई हैव अ वेबसाइट, एक बंदा मेरे वेबसाइट के ऊपर आ गया, उसने उस दिन पे वो चीज़ को समझो बाय नहीं किया, उसको पसंद आ गया. अगर आप देखोगे, आप अमेजोन पे चले जाओ, फ्लिपकार्ट पे चले जाओ, आप किसी भी चीज़ को अगर आप ब्राउज करते हो ना, नहीं लेते हो, फ्रॉम द सेम डे इटसेल्फ यू विल सी द सेम एड, है ना, तो वो क्रॉस टारगेटिंग आपको करते हैं.
इफ आई हैव द ईमेल डेटाबेसेस ऑफ माय पीपल मिपा है तो मैं उनको भी फेसबुक के ऊपर टारगेट कर सकता हूँ विद दैट स्पेसिफिक ईमेल आईडीज. सो एनालिटिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट टू एनी काइंड ऑफ बिजनेस क्योंकि आप फिर वो क्रॉस टारगेटिंग कर सकते हो. तो ये टूल्स आप याद रखे रहो जो है वो. और प्रोडक्ट का मेरे को पता नहीं आप कैसे करोगे बट इट्स अ गुड प्रोडक्ट इफ यू सीरियसली स्टार्ट वर्किंग ऑन इट. तो जैसे कि आपका ये आइडिया तो मेरे पास आया था स्टार्ट रिसर्चिंग ऐसे कौन कौन यहाँ पे कर रहा है. देर इज वन कंपनी अगेन आई फॉरगॉट द नेम बट SENA सेना करके एक कुछ तो है. दे आर रशियन बेस्ड कंपनी जो ऐसा डेवलप जिन्होंने कर चुका है हेलमेट. इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट आई डोंट नो डेवलपिंग आपके लिए कितना ईजी होगा. द बेस्ट वे टू स्टार्ट इज टू कोलैबोरेट विद देम. आज देम बिकॉज उनके फीचर्स बहुत अच्छे अच्छे. यू कैन राइट अ मेल टू देम. आप उनको बोल सकते हो कि वी कैन बी योर एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूटरशिप डिस्ट्रीब्यूटर हियर इन इंडिया. गेट अ फील ऑफ द मार्केट. अगर आप पूरा नहीं कर सकते हो तो स्टार्ट डूइंग दैट. अगर वैसा भी कुछ होता है तो फिर ठीक है. ओके थैंक यू. थैंक यू सर. ये आपको बताना जो भी अभी प्रेजेंटेशन जितना भी हमने भी दिया हुआ है दिस जस्ट टू एनहांस योर नॉलेज. कि देखो अभी ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछ सकते हैं व्हेनेवर यू स्टार्ट योर जर्नी. सो यू शुड बी रेडी विद ऑल दिस काइंड ऑफ आंसर्स. ये हमारा तो रोज का काम है ऐसे क्वेश्चंस करना क्रॉस क्वेश्चनिंग. हम भी आंसर दे चुके हैं. ऐसा नहीं कि हम खाली क्वेश्चन ही कहते. वी हैव ऑल्सो गिवन द आंसर्स. सो दैट्स इट. हियर वी कम टू एन एंड. यू हैव आवर नंबर्स. एनीथिंग एनी टाइम यू रिक्वायर यू कैन कॉल अस. रात में कॉल मत करना. 6-7 घंटे हमको नींद लगती है. उसके अलावा आप कभी भी कॉल कर सकते हो. एंड वी विल डेफिनेटली लेट यू नो आउट ऑफ दीज 3 आइडियाज के किसको हम इंक्यूबेट करना चाहते हैं. इफ यू ऑल थिंक यू ऑल कैन स्टार्ट योर जर्नी विद अस फ्रॉम नाउ. सो वी आर ओपन फॉर दैट. विल लेट योर उमर सर नो अबाउट द विनर. एंड वॉट एवर क्वेश्चन दैट वी हैव आस्ट जिसके आंसर आप नहीं दे पाए हो प्लीज कम विद आंसर सो दैट इट विल हेल्प अस टू डिसाइड ऑन द विनर. ओके सो थैंक यू वेरी मच एंड Have a successful year ahead. Thank you. नाज़रीन अब इस सेशन 12 के साथ हम इस एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम के अख्ताम पे पहुँच चुके हैं. अब हम यहाँ पर ये बात करेंगे कि एंटरप्रेन्योरशिप एक मुस्लिम एंटरप्रेन्योर के लिए एक इबादत के तौर पर एक बंदगी के तौर पर की जाती है. जैसे कि रिसर्च स्कॉलर्स और उलमाए किराम बताते हैं कि एक एंटरप्रेन्योर जो है वो अपने माल के ज़रिए अल्लाह के रास्ते में निकलता है. कुरान की सूरह सफ की जो आयत है या अय्युहल्लज़ीना आमनु हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम तुमिनूना बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदूना फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम. तो इस आयत के ज़रिए मालूम पड़ा कि एक एंटरप्रेन्योर जो है जब वो बिज़नेस के रास्ते में निकल रहा है तो वो एक अल्लाह की राह में है. क्योंकि जब सूरह जुमा में हमने देखा कि वाब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह वज़कुरु अल्लाह कथीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून कि जब वो रिस्क की तलाश में घूम रहा है तो अल्लाह का जिक्र कंटिन्यूसली कर रहा है. और ये बंदे जब ज़मीन पर फैलते हैं रिस्क की तलाश में तो अल्लाह के जिक्र को भूलते नहीं हैं. सूरह नूर की जो आयत है ला तुलहीहिम तिजारतन वला बायउन अन ज़िक्रिल्लाह कि इन बंदों को तिजारत या ख़रीदो फरोख्त अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल नहीं करती. तो एक एंटरप्रेन्योर होते हुए जब हम कोई बिज़नेस के लिए प्लान करें तो इन चीज़ों का ख्याल रखें. हमारा दीन और अल्लाह का ज़िक्र हमेशा बिज़नेस या एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी में हमेशा हमारे साथ में रहे. इंटरेस्टिंग चीज़ जो रिसर्च स्कॉलर्स और उलमाए किराम ने बताया है कि एक एंटरप्रेन्योर के जर्नी को एक खिलाफत से ताबीर किया है. उन्होंने ये बताया कि जैसे आज की तारीख में हम कहते हैं कि अब कोई नबी नहीं आने वाला लेकिन कार्य रिसालत बाकी है, इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि अब कोई खलीफा नहीं है लेकिन कार्य खिलाफत बाकी है. तो जो खिलाफत के बारे में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान में फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा सूरह बकरा की आयत, और इसी तरीके से सूरह अनाम में वहुवल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्ज़ व रफ़अ बअदुकुम फौका बअज़ कि हमें खलीफा क्यों बनाया इस दुनिया में ताकि वो हमें आज़मा सके उस चीज़ से जो उसने हमें दिया है. तो एक बिज़नेसमैन को अल्लाह ने जो दौलत दी है जो एंटरप्रेन्योर के पास में जो एसेट हैं उसके ज़रिए आजमाना भी ये एक मकसद है. इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहु तआला ने सूरह सौद में फरमाया इन्ना जअलना का खलीफतन फिल अर्ज़ फ़अहकुम बैना नास बिल हक वला तत्तबिअल हवा कि जो खलीफा हैं वो अपने जो फ़ैसले करते हैं वो हक़ की बुनियाद पर करते हैं और वो नफ्स की पैरवी नहीं करते. बड़ा इंटरेस्टिंग ही अंदाज में जो रिसर्च स्कॉलर्स ने बताया कि एक एंटरप्रेन्योर की क्वालिटी जो हमने अपने सेशंस में भी देखा कि एंटरप्रेन्योर में जो 5 चीज़ पाई जाती है 5 क्वालिटीज़ पाई जाती हैं. नंबर 1 प्रॉब्लम सॉल्विंग, नंबर 2 इनोवेशन, नंबर 3 सेलिंग,
skills, customer service और leadership, ये पांच qualities entrepreneur में पाई जाती है. अब जो scholars हैं उन्होंने सैयदना उस्मान की खिलाफत को उस वक्त उनके जो attributes हैं उसको entrepreneur के attributes से मैप किया. उन्होंने बताया कि जिस तरीके से सैयदना उस्मान के खिलाफत के दौर में उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ध्यान दिया कि जब वो वाकया हुआ कि शहर में कहत पड़ा, अब वहाँ पर एक कुएं को ख़रीदने की बारी आई तो सैयदना उस्मान ने अपने दौलत से अपने पैसे से उस कुएं को ख़रीदा. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो एक एंटरप्रेन्योर का एट्रीब्यूट होता है ये एक खलीफा का एट्रीब्यूट उन्होंने इस मिसाल के ज़रिए बताई. दूसरा इनोवेशन, सबसे पहले बैतुल माल से बिज़नेस के लिए कर्ज़ देने का निज़ाम सैयदना उस्मान के ज़माने में शुरू हुआ, ये फाइनेंशियल रिफॉर्म इनोवेशन के कैटेगरी में बताया जाता है रिसर्च स्कॉलर के ज़रिए. थर्ड जो एट्रीब्यूट्स हैं, सर्विस, कम्युनिटी सर्विस. हमें वो पता है वाकया कि जब एक बार एक काफिला यहाँ पर शहर में भुखमरी पड़ी थी, हज़रत उस्मान का काफिला आया और उन्होंने अल्लाह की राह में सारा गल्ला तकसीम कर दिया. तो ये जो सर्विस का जो कंपोनेंट है खलीफा में और एंटरप्रेन्योर में, कस्टमर सर्विस का पाया जाना. इसी तरीके से सेलिंग, एक एंटरप्रेन्योर अपने बिज़नेस में जो सेलिंग करता है और एक खलीफा जो दावा का काम करते हैं उसे सेलिंग से मैप किया गया. और आखिर में लीडरशिप क्वालिटी जो एज अ रूलर जो खलीफा किया करते थे. तो इसका मतलब ये है कि एंटरप्रेन्योर की जो पांच क्वालिटी है वो खलीफा में भी पाई जाती थी. और जो अल्लाह ने कहा कि भाई मैं दुनिया में मैंने खलीफा बनाना है या मैंने बनाया है ताकि ये हक की बात कर सकें, फैसला कर सकें, और तो इसी तरीके से जो एंटरप्रेन्योर है इनमें ये पांच क्वालिटी पाई जाती है. तो हम भी जो है यहाँ पर अपने खलीफा का रोल अदा कर रहे हैं अगर ये पांच क्वालिटी के ज़रिए हम अपने बिज़नेस को एग्जीक्यूट करें. अब आखिर में हमें ये देखना है कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमें इस दुनिया में किस लिए बनाया गया है. एंटरप्रेन्योरशिप बिज़नेस क्या ये हमारा प्राइमरी मकसद है? जैसे कि अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान मजीद सूरह ज़ारियात में फ़रमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमें उसने बनाया है अपनी बंदगी के लिए. दूसरा, हमारी जो ज़िंदगी का मकसद है कि हम उसकी खुशनुदी हासिल करें, उसका प्लेजर हासिल करें, जो सूरह बकरा की आयत में आती है उमिनन नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह, कि हमें उसके खुशनुदी को हासिल करना, उसके मर्ज़ी के मुताबिक हमें अपनी ज़िंदगी को गुजारना है. और आखिर में जो सूरह मुल्क की आयत है अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह ने ज़िंदगी और मौत को जो बनाया है ताकि वो हमें आज़मा सके कि हम में से कौन अच्छा काम करता है. तो जैसे कि हमने बताया कि एंटरप्रेन्योरशिप के विज़न में प्रॉफिटेबिलिटी के अलावा सोशल वर्क, सोशल वेलफेयर ये एक बुनियादी चीज़ होती है जो एंटरप्रेन्योर को एक ट्रेडिशनल बिजनेसमैन से अलग करती है. तो अगर हमने अपना बुनियादी मकसद ये बनाया तो इंशाअल्लाह हम अपनी क्रिएशन का, इस ज़िंदगी में आने का मकसद पा लेंगे. नाज़रीन, तो हमें एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहिए, तिजारत करना चाहिए. क्यों? जैसा कि हमने देखा कि तिजारत करने से एक एंटरप्रेन्योरशिप के ज़रिए ना कि सिर्फ हम इकोनॉमिकल डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं बल्कि हम सोशल डेवलपमेंट भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. और हम अगर एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी शुरू करते हैं तो हम जो है एक खलीफा का रोल अदा करते हैं. आखिर में इस शेर के साथ में हम इस प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं. सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का. नाज़रीन, आखिर में हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं उन तमाम ऑर्गेनाइजेशंस और ज़िम्मेदारान का जिन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने में मदद की, खुसूसन रिज़वी इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ और उनके ज़िम्मेदारान के, आई प्लस टी वी, गोबीज़ लैब और ऑक्टावेयर के तमाम ज़िम्मेदारान का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं. उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और इससे आपको फ़ायदा होगा. अब इजाज़त दीजिए. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.